वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम महक और मेरा ऑनलाइन दूसरा टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। इनपुट डिवाइसेस वो होती हैं जो कंप्यूटर से डाटा फ्राहम करती हैं। कंप्यूटर को डाटा फराहम करती हैं। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। इधर आ जाओ। आया अंदर आ जाओ। मैं क्या आ रही हूँ। ओहो बेटा, स्कोर है 38 स्कोर है बेटा। इस हिसाब से आपका चूँकि 40 से कम स्कोर है तो आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, शाबाश।